डॉक्टर डी के हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हेल्थ संबंधी जानकारी का वीडियो आपको मिलता रहे। इस वीडियो में बात करते हैं खांसी के घरेलू उपाय और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। खांसी, सर्दी, जुकाम ये सब आम समस्या हैं, लेकिन बहुत आसानी से निजात पाया जा सकता है। तो देखिए, पहला घरेलू उपाय इस तरह से है कि सौंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें, तुरंत फायदा होगा। सौंठ बहुत अच्छा काम करता है खांसी के लिए। तो इस तरह से घरेलू उपाय आप सौंठ का यूज़ करके खांसी से निजात पा सकते हैं। जब भी खांसी स्टार्ट हो तो इसको करना शुरू कर दें। इंतज़ार न करें कि खांसी खूब ज़्यादा हो जाए तब उसके बाद कुछ और उपाय करने पड़े। और दूसरा घरेलू उपाय है कि 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। तो अदरक, शहद और हल्दी आसानी से घर में उपलब्ध रहता है, तो इससे भी खांसी आसानी से दूर हो जाती है। तो इसका आप सेवन करें, निश्चित फ़ायदा होगा। तो इस तरह से घरेलू उपाय से भी आसानी से खांसी से निजात पाई जा सकती है। दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप स्टार्टिंग में ध्यान दे दिए तो। पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी पत्ते उबालें। इस पानी को छानकर रात को सोते समय गुनगुना पिएं। इसके लगातार सेवन से 7 दिनों के अंदर खांसी पूरी तरह समाप्त हो जाती है। 7 दिन से पहले ही 2 से 3 दिन में आपको खांसी से निजात मिल जाएगी। अगर काफ़ी पुराना हो गया है, काफ़ी दिन से खांसी आ रही है ना, तो उसके लिए इन तीनों घरेलू उपाय में से कोई एक घरेलू उपाय करें और उसके साथ साथ होम्योपैथिक दवा लें। और खांसी जब हो तब ये सब ना खाएं। खांसी होने पर खांसी को रोकने के लिए मूंगफली, चटपटी व खट्टी चीज़ें, ठंडा पानी, दही, अचार, खट्टे फल, केला, कोल्ड ड्रिंक, इमली, तली भुनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो होता क्या है कि दरअसल ये लोग जितनी भी ये सब हैं चीज़ें, ये सब खांसी को और बढ़ा देते हैं। तो इस तरह से खांसी से बचने के लिए इन सब चीज़ों का सेवन न करें और घरेलू उपाय के साथ साथ होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लें। बहुत आसानी से आपकी खांसी सही हो जाएगी। तो देखिए, जो पहली टाइप की जो दवा है वो एक स्ट्रोक में खांसी, एक स्ट्रोक में मतलब इस तरह से खांसी आए तो उसको एक स्ट्रोक में खांसी बोलते हैं। उसके लिए कैलकेरिया कार्ब 30 केवल एक बार 1 डोज सुबह में लेना है ना। और दूसरी दवा है स्टोडल कफ सिरप, 3 बार पिएं, बाद में पानी नहीं पीना है। तो एक स्ट्रोक में खांसी जो आ रही है उससे आसानी से निजात मिल जाएगी। और 2 स्ट्रोक में मतलब इस तरह से आ रही है तो उसको 2 स्ट्रोक बोलते हैं। तो पहली दवा है पल्सेटिला 30, डेली सुबह 2 बूंद जीभ पर लीजिए। और दूसरी दवा है मर्कसाल 200, डेली शाम को 2 बूंद जीभ पर लीजिए। और तीसरी दवा है स्टोडल सिरप, 1 ढक्कन 3 टाइम पिए और बाद में पानी नहीं पीना है। तो इन दोनों दवाओं से और स्टोडल सिरप से आपकी जो खांसी 2 स्ट्रोक वाली है ठीक हो जाएगी। अब अगर खांसी 3 स्ट्रोक में आ रही है इस तरह से आ रही है तो इसको 3 स्ट्रोक बोलते हैं। तो पहली दवा है क्यूप्रा मेटालिकम 30, डेली सुबह शाम 2 बूंद जीभ पर लें। और दूसरी दवा है स्टैंडम मेटालिकम 30, डेली दोपहर और रात को 2 बूंद जीभ पर लें। और तीसरी दवा है स्टोडल सिरप, 1 ढक्कन। आपने पूरा वीडियो देखा, आपको जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें और फ्रेंड्स को शेयर भी करें ताकि उनकी भी जानकारी बढ़े और बीमारियां कम